बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। घरेलू टोटके: एक अनार के छिलकों को सीधे तवे पर जलाकर बारीक पीस लें और एक चुटकी असली शहद एक चमचे में मिलाकर खाने से खतरनाक खांसी में भी आराम आ जाएगा। 3 मरतबा इस्तेमाल करें और आधे घंटे तक पानी ना पिएं। आसाब कमज़ोर होने की सूरत में 10 दाने बादाम और 31 दाने किशमिश के सुबह नाश्ते के साथ खा लें। गोश्त गलाने के लिए खरबूजे के छिलके सुखाकर पीस कर महफूज रखें। 2-3 चुटकी सफूफ गोश्त में डालने से जल्दी गल जाता है। चोट का खून बहने पर बर्फ का टुकड़ा: मामूली चोट लगकर खून बह रहा हो तो बर्फ के पानी की पट्टी या बर्फ का टुकड़ा रखें। इससे खून का बहना